तो हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का धनंजय एंटरप्राइजेस में। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमारी वर्लपूल की आउटडोर पीसीबी रहने वाली है। ये मिल जाएगी आपको करियर की आउटडोर पीसीबी। और ये हमारी वॉशिंग मशीन की सैमसंग पीसीबी रहने वाली है। ये एलजी में मिल जाएगी आपको वॉशिंग मशीन की पीसीबी। ये आईएफबी में मिल जाएगी। ये हमारी एलजी की फ्रिज डबल डोर पीसीबी रहेगी दोनों। इनमें से किसी भी पीसीबी की आपको रिक्वायरमेंट रहती है तो नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट आप कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।